दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत। वीडियो ओप्पो ए अंदर जो कि रिंगर में आवाज़ नहीं आ रही है, तो कैसे इस प्रॉब्लम का सॉल्व आउट निकालेंगे इस वीडियो के अंदर। और अगर आप पूरा वीडियो देखिए दोस्तों, मैं आपको कंप्लीट में रिंगर के बारे में बताऊंगा है कैसे आपको। तो उससे वीडियो शुरू करने से पहले अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में और अपनी फैमिली में शेयर करें। तो चलिए आइए दोस्तों, करते हैं वीडियो को शुरू। तो मेरे पास में आज में ओप्पो A5 है, इसके अंदर रिंगर काम नहीं कर रहा है। रिंगर देखिए मैं आपको बता देता हूँ, फ़ोन चालू है पूरी तरीके से। सेटिंग के अंदर जाएंगे, सेटिंग के अंदर साउंड के अंदर जाएंगे, साउंड के अंदर जाने के बाद में आप इसको ये देखिए कोई रिस्पॉन्स नहीं है, ये कोई रिस्पॉन्स नहीं है। अगर मैं रिंग पर भी दबाऊँगा, ये देखिए कोई रिंग की आवाज़ नहीं आ रही है। ओनली फॉर इसमें रिसीवर की आवाज़ आ रही है। अगर अब किसी के फ़ोन लगाएंगे तो ये वाला स्पीकर काम कर रहा है और ये वाला स्पीकर काम नहीं कर रहा। दोस्तों इसको रिंगर कहते हैं और इसको रिसीवर कहते हैं। ये आपको फ़र्क आप इसको याद रखना है, आपको ध्यान रखना है रिंगर किसको कहते हैं और रिसीवर किसको कहते हैं। तो मैं इस फ़ोन को पहले से खोल रखा है, मैंने सोचा वीडियो बना लूँ। तो इसके अंदर दोस्तों पहले किसी टेक्नीशियन ने काम किया हुआ है, LCD भी डाली हुई है। और इसको मैं थोड़ा सा ही अपने को नीचे ही काम है तो ये रिंगर हटा दिया। मैं इस रिंगर को दोस्तों आपको चेक करके बताऊंगा मीटर से कि रिंगर ख़राब है या फिर चालू है। रिंगर को चेक करने का तरीका मैं आपको आज बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, कंप्लीट जानकारी दूंगा। बजर मोड पे मीटर को सेट करना है और आपको अगर आपके पास में ऐसा मीटर है तो इसको एक बार दबा के आपको ये स्पीकर का निशान आना चाहिए। इस तरह का स्पीकर आएगा तो ये बजर मोड में सेट हो जाएगा। उसके बाद में इन दोनों प्रोब को टच करके देखना है तो मीटर में बीप की आवाज़ आएगी, तो इसका मतलब ये मीटर चालू है, सही तरीके से काम कर रहा है। आपको एक प्रोब स्पीकर के लेफ्ट हैंड में और राइट हैंड में 2 पॉइंट है, आपको इसको दोनों को टच करके देखना है। अगर आपको मीटर में बीप की आवाज़ आए तो समझ जाना है कि अपना रिंगर चालू है। तो दोस्तों ये रिंगर तो अपना चालू है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर साइड में रख देते हैं। तो देखिए दोस्तों, किसी टेक्नीशियन ने इसके ऊपर टेप लगा रखी है, ये देखिए ये टेप लगा रखी है। इस स्ट्रिप के ऊपर ये दोनों पॉइंट रिंगर पर टच होते हैं तो साउंड आता है। तो देखिए दोस्तों, मेरे को आपको आई कांटेक्ट से ही आधी प्रॉब्लम का तो मसला हल हो ही जाएगा। ये देखिए ये मैंने टेप हटा दी है, किसी टेक्नीशियन ने टेप लगाई है इस स्ट्रिप को चिपकाने के लिए, और उस ध्यान नहीं रहा होगा तो ये इसके पॉइंट के ऊपर आ गई है तो ये काम नहीं करेगा दोस्तों। ये मैं टेप को यहाँ से थोड़ा हटा देता हूँ, फिर आपको रिंगर टच करके बताता हूँ। देखते हैं अपना मेरी प्रॉब्लम, जो मैं आपको प्रॉब्लम बता रहा था उसका सॉल्व आउट हुआ या नहीं हुआ है। तो मैं एक बार फ़ोन को चेक करके बताता हूँ। सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद में आपको साउंड एंड वाइब्रेटर में जाना है। उसके बाद में रिंगटोन पर क्लिक करना है। ये देखिए दोस्तों, ये पूरी तरीके से साउंड आने लग गया है। मैं पास में से आपको बता देता हूँ, ये आपको सुनाई देता होगा। ये देखिए ये आवाज़ आ चुकी है। तो दोस्तों ये छोटी छोटी चीज़ें तो थोड़ा आपको आप आई कांटेक्ट से ही मोबाइल को रिपेयर कर सकते हो, इतनी कोई बड़ी चीज़ नहीं है मोबाइल रिपेयरिंग करने की। तो आपको सिर्फ और सिर्फ आई कांटेक्ट से ही पहचान जाना है और थोड़ा मल्टीमीटर भी चलाना आ जाना चाहिए। तो हर वीडियो में मैं यही कहता हूं दोस्तों कि आप शांति से काम करोगे तो आपको प्रॉब्लम का सुलटारा जल्द से जल्द हो जाएगा। तो इस मोबाइल को कर देते हैं पैक, ये अपना काम ख़त्म हो चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ऐसी वीडियो मैं लाता रहता हूँ आपके लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।